अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल ब्यूटी टिप्स विदेश। अच्छा, अगर आपके गले में ख़राश बहुत ज़्यादा हुई हुई है या खांसी है, आपको सर्दी का मौसम है, ज़ुकाम, गला ख़राब और खांसी वगैरह रहती है, आपने करना क्या, आप आग ले लेंगे, उसे बॉईल कर लेंगे और एक अंडा आप बहुत रहेगा आपके लिए, एक अंडा बॉईल कर लेंगे, उसके ऊपर नमक डालेंगे हल्का सा और आपने सुबह मॉर्निंग टाइम में, ठीक है, सुबह के टाइम आपने ये एक अंडा डेली खाना है। ये आपने नाश्ते से पहले लेना है, निहार मुँह आपने ये अंडा खाना है नाश्ते से पहले। 3 दिन आप ये मुसलसल टोटका करेंगे, इससे जो आपकी खांसी मुकम्मल ख़त्म हो जाएगी। अगर आपकी पुरानी खांसी है, बहुत ज़्यादा पुरानी खांसी है, तो आप ये 15 दिन करें, पुरानी से पुरानी खांसी जो है आपकी ख़त्म हो जाएगी।